नमस्कार भाइयों, ये देखिए हम लाए हैं नई वीडियो। और ये देखिए गाड़ियाँ लोड होके खड़ी है। और इधर भी दिखाइए गाड़ियाँ लोड होने के लिए आई है। और भी बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। आज 1 लाख से ऊपर का लोड है। तो हम गाड़ियों वालों को फ़ोन लगा रहे हैं और बुला रहे हैं कि भाई आइए और गाड़ियाँ भरिए। बहुत सारा लोड पड़ा है हमारे पास। आज सभी ट्रांसपोर्टर गाड़ियाँ ढूंढ रहे हैं और गाड़ियाँ अपने लोड होकर खड़ी करवा दी हैं। यहाँ देखिए, ये ट्रांसपोर्ट वाले बंदे हैं, इनसे मिला देता हूँ। ये देखिए, ये ट्रांसपोर्ट वाले बंदे दोनों जा रहे हैं गाड़ी ढूंढने। ये देखिए, बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी है इधर पार्किंग में भी। जी शहराम सही भाइयों को जुड़े रहे, सब्सक्राइब करें।